मिनी ट्रेन। कोपरगांव नाम के गांव में एक रेलवे स्टेशन था। उस रेलवे स्टेशन का एक स्टेशन मास्टर था, उसका नाम था राम बाबू। उसे उसकी नौकरी से बहुत प्यार था, इसीलिए शताब्दी नाम की एक लड़की से शादी की और उसे शताब्दी एक्सप्रेस कहकर नाम भी रखा। इसी तरह उसके बेटे का नाम रत्नाकर एक्सप्रेस और बेटी का नाम सबरी एक्सप्रेस रखा। एक दिन वो दुखी होकर घर आया। पत्नी शताब्दी, क्या हुआ, ऐसे क्यों हो, बताओ। कल मैं रिटायर हो रहा हूँ। कहते हैं कि अब मैं काम पर नहीं आ सकता जब तक मैं हर रोज ट्रेन को देखकर लाल और हरे झंडे को ना हिलाऊं, तब मुझे नींद नहीं आती। बहुत दुख हो रहा है। यूं रिटायरमेंट के बाद भी वो रेलवे स्टेशन जाकर आने जाने वाले ट्रेन को देखकर बहुत दुखी होता रहता था। वो नींद में भी, अरे सिग्नल देना, वो लाइन कट करो भाई, तभी लाइन क्लियरिंग। हेलो हेलो लाइनमैन, ठीक से चेक किया? अरे ट्रैक को ठीक से चेक करो, कहकर बड़बड़ाता रहता था। ये देखकर घर वाले लाचार होकर परेशान होकर देखते थे। कभी कभी जरूरत ना होने पर भी वो ट्रेन में यात्रा करते हुए ट्रेन में बैठकर ट्रेन को पुचकारते हुए खुश होता था। ये सोचकर कि इसका इलाज करना होगा, उसे डॉक्टर के पास ले गए। देखो, इन्हें कोई बीमारी नहीं है। कुछ लोग अपनी नौकरी को जल्दी भूल नहीं पाते, यही हाल इनका है। ट्रेन इनके जिंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। कुछ दिनों में सब ठीक हो जाएगा, तब तक कुछ नहीं कर सकते। फिर भी वो हर रोज रेलवे स्टेशन जाता था, स्टेशन में घूम कर आता था, ट्रेन को पुचकारता रहता था। एक दिन रत्नाकर अपने मोबाइल देख रहा था कि उसमें उसको एक वीडियो दिखाई दिया। तब उसे एक उपाय सूझा। बाद में उसने अपने पिताजी से, पिताजी क्या आप जानते हैं कि रिटायर होकर बहुत लोग कोई ना कोई काम करके पैसे कमा रहे हैं? आप भी वैसा कर सकते हैं ना? मैं भी MBA करके क्या बिजनेस करूं सोच रहा था। हम दोनों मिलकर एक रेस्टोरेंट शुरू करते हैं। जानते हो उसका नाम क्या होगा? कू चुक चुक। वहाँ वेटर नहीं होंगे, ट्रेन जाकर उन्हें खाना दे आएगा। ये वीडियो देखें, आप सब समझ जाएंगे, कहकर उन्हें वीडियो दिखाया। वो देखकर राम बाबू बहुत खुश हुआ। वाह, बहुत बढ़िया प्लान है बेटा। मुझे भी अच्छा लगेगा कि मैं हर रोज ट्रेन देख रहा हूँ और अपना बिजनेस भी चलेगा। इस तरह रत्नाकर ने एक मिनी रेल बनाने वालों को बुलवाया और उन्हें क्या चाहिए, कैसे चाहिए और उसका उद्देश्य सब समझाया। कुछ दिनों बाद कू चुक चुक रेस्टोरेंट शुरू हुआ। मेनू कार्ड पर लिखा था रेलवे गेट चिकन बिरयानी, ट्रेन टिकट मटन बिरयानी, रेड सिग्नल पराठा, ग्रीन सिग्नल रोटी। यूं अजीब नाम थे क्योंकि थीम नया था। लोग भारी संख्या में आने लगे। रेलवे टिकट काउंटर पर लोगों को पहले पैसे देकर टोकन लेना पड़ता था। टेबल के पास घूम रहे ट्रेन में वो टोकन रखते थे तो वो सीधा किचन में जाकर रुकते थे। वहां रत्नाकर खाने का प्लेट रखता था। वो ट्रेन टेबल के पास जाकर रुकती थी। यूं लोग वहां से खाकर खुश होकर जाते थे। जब तब बाप बेटे ट्रेन में बैठकर कस्टमर्स को खाना सर्व करते थे। बहुत ही कम समय में कू चुक चुक रेस्टोरेंट बहुत मशहूर हो गया। उस गांव में पांडू नाम का एक छिंदी चोर था। वो आकर बिना पैसे दिए बिरयानी खाकर जाता था। एक दिन एक कस्टमर, अरे भाई मुझे रेलवे गेट चिकन बिरयानी नहीं दे सकते? पैसे लेकर बिरयानी नहीं देंगे क्या? व्हाट्स दिस नॉनसेंस, कहकर चिल्लाया। बाद में रत्नाकर, पिताजी आप टिकट तो सही दे रहे हैं ना? हर रोज कोई ना कोई कंप्लेंट करता रहता है, पता लगाना होगा कि ये क्या है। यूं एक दिन रत्नाकर ने पांडू को वहां पे बिरयानी खाते हुए देखा। बाद में उसे पकड़कर, क्यों बे पैसे ना देकर हर रोज आकर खाकर जाते हो? तेरा बाप देगा पैसा?
क्या है सर, ये देश हमारा है, ये संस्कृति हमारी है, यहाँ घूमने वाले बस हमारा है, ट्रेन भी हमारा है। मुझे कभी भी ट्रेन में टिकट लेकर सफर करने की आदत नहीं है। ऐसे में ट्रेन का खाना मैं कैसे छोड़ूं भला? तेरे जैसों की वजह से ही अपने देश का ये हाल है। बाद में बाप बेटे ने मिलकर उसे खूब मारा। पांडु वहां से भाग गया। बाद में उनका धंधा खूब चला तो माँ बहुत खुश हुई। ट्रेन यात्रा। मंगापुर नाम के गांव में एक रेलवे स्टेशन था। उसी गांव में पिंगले नाम का एक आदमी भी रहता था। वो बड़ा दूर का सोचता था। वो इतना दूर का सोचता था कि उसे अगर शक होता कि मुर्गा सुबह बांक नहीं देगा, वो अलार्म लगा के सोता। फिर सुबह सुबह उठकर मुर्गे को वो जगाता। जागते ही मुर्गा करके बाक मारता। वो देखकर वो बड़ा खुश होता। एक बार पिंगले का पूरा परिवार शहर जाने के लिए रेलवे स्टेशन आ पहुंचे। ट्रेन आके रुका। इतने में ट्रेन चढ़ते वक्त उसने देखा उस गांव के जमींदार वहां है, तो वो रुक गया। आप चढ़िए जमींदार साहब। पहले आप आए हैं, आप ही पहले चढ़ जाइए। अरे ये क्या कह रहे हो जमींदार साहब, आपसे पहले मैं गाड़ी चढ़ूं? आप तो पूरे गांव के बड़े हैं, आपके सामने मैं कैसे चढ़ूं? रीति रिवाज भी कोई चीज होती है कि नहीं? ऐसी कोई बात नहीं है, यह सब एक समान है। आप पहले आए हैं तो आप ही चढ़ जाइए। उन्होंने कहा, अरे अपनी नवाबी छोड़ो, कोई ना कोई चढ़ जाओ वरना ट्रेन छूट जाएगी, समझ गए? फिर सब ट्रेन चढ़ गए। इसके बाद ट्रेन काफी तेजी से चलने लगा। इधर टीसी टिकट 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 करते हुए आया। पिंगले ने टिकट देते हुए कहा, मैं, मेरा बीवी और मेरा बेटा, 2 फुल और 1 हाफ टिकट। ठीक से देख लीजिए सर, मैं रूल्स फॉलो करता हूँ। टीटी ने किसी और से टिकट पूछा। हड़बड़ी में चढ़ गया सर, अर्जेंट काम से जाना था, टिकट लेने का वक्त नहीं मिला। अरे कितनी भी जल्दी हो, आप क्या बिना टिकट का सफर करोगे? मुझे देखिए, मैंने 1 महीने पहले से रिजर्वेशन करवाया है। दूर की सोचनी चाहिए। अब भरिए, चलिए चलिए फाइन भरिए। अरे मेरा काम तो मुझे कर लेने दो बाबा, अब बीच में मत बोलो। देखिए टिकट पर 100 रुपए का फाइन होगा, वरना अगले स्टेशन में उतरना पड़ेगा, सोच लीजिए। कहकर टीसी वहां से चले गए। देखा आपने, बेकार में 100 रुपए भरना पड़ेगा। अगर टिकट पहले ले लेते तो फाइन का पैसा बच जाता। वैसे आपका नाम क्या है, क्या करते हो आप? मेरा नाम कबीर सिंह है, और सब कहते हैं कि मुझे बहुत गुस्सा आता है, और मुझे गुस्सा आ जाएगा ना तो कोई मुझे रोक नहीं पाएगा। इसलिए मैं डॉक्टर को दिखाने जा रहा हूँ। हो गया या कुछ और भी बोलना है आपको? ये सुनकर पिंगले डर गया। नहीं, कोई और बात नहीं, अब बैठ जाइए, आराम से बैठ जाइए, कोई बात नहीं। दूसरा स्टेशन आया तो कबीर सिंह ट्रेन से उतर गया। इतने में एक भीख मंगा पहुंचा। बाबू, माए 2 पैसा दे दो, माए 1 पैसा दे दो बाबू। धत तरीके, जहां देखो वहां भिखारी। हाथ पैर तो सही सलामत है, कोई ना कोई काम तो करके जी सकता है, पर नहीं, फोकट में भीख के पैसे जो मिल जाते हैं। साहब, हाथ पैर सही सलामत है, काम करने जाऊंगा, दिन का 400 देंगे, यानी कि महीने का 12,000। अभी मैं कितना कमाता हूँ पता है? दिन का 1000, यानी महीने का 30,000। ऊपर से खाना पीना सोना बाथरूम सब फ्री। एसी में रहता हूँ मैं, पर्सनल लोन और हाउसिंग लोन देता हूँ, वो भी कम ब्याज में। आपको चाहिए तो बता देना, दे दूंगा। कहकर वो चला गया। उसकी बातें सुनकर पिंगले दंग रह गया। इतने में खाना बेचने वाला आया। ए समोसे वड़ा बिस्किट, ए टी समोसा वड़ा बिस्किट, ए टी समोसा वड़ा बिस्किट। वो पुकार के बेच रहा था। माँ, मुझे भूख लग रहा है, मुझे समोसा दिलाओ ना, समोसा खाना है मुझे, दिलाओ ना। सुनिए जी, उसको बहुत भूख लग रही है, कुछ खरीद दीजिए ना। मैंने तो पहले ही कहा था, ट्रेन में कुछ खरीद के खाने को नहीं दूंगा। ट्रेन में खाना मिलावटी होता है, ये खाकर हॉस्पिटल में जाके लेटोगे तो पता है कितना खर्चा होगा। वैसे भी खाने का वक्त हो गया है, अभी मैं खाना पका के देता हूँ। कहकर उसने स्टव निकाला, उसे जलाया
और खाना पकाने को रख दिया। कढ़ाई से धुआं इधर उधर फैलने लगा तो बाकी सब खांसने लगे और बाहर से देखने में ऐसा लग रहा था कि ट्रेन के डिब्बे में से बहुत सारा धुआं निकल रहा है। ये देखकर बाहर एक चरवाहा घबरा गया। उसने रेलवे वालों को फोन कर दिया। कुछ ही वक्त के अंदर टीसी और रेलवे पुलिस फोर्स वाले वहां पहुंच गए। अरे पागल आदमी, ये क्या लगा रखा है? इसे क्या अपना घर समझ रखा है? अरे ट्रेन में आग लग गई तो पता है कितना नुकसान होगा। तो मैं क्या करूं साहब, मैं जरा दूर का सोचता हूं। मैं जानता हूं ट्रेन का खाना खाने से तबीयत बिगड़ता है, इसलिए मैं खाना पका रहा हूं। कौन सी बड़ी गलती कर दी मैंने? चल चल अब जेल चल, वहां जाके खाना पकाना और सबको खिलाना, कहकर उसे अरेस्ट करके वहां से लेके चले गए। इसके बाद 50,000 रुपए जुर्माना भरकर 3 महीने जेल में रहा पिंगले।